गाइस हमने बुलडोज़र में टायर लगा दिए है। तो नेक्स्ट वीडियो में इसका एक्सल बनाएंगे और ये मोटर लगाएंगे, डीसी मोटर। ये काफ़ी पावरफुल मोटर है, देख सकते हो। इसको यहाँ लगानी है और अगले वीडियो में हम इसकी टेस्टिंग करके बताएंगे कि ये कैसा चल रहा है। देख सकते हो टायर ये निकल भी सकते हैं। अच्छे से इन्हें लगाना है। इसे हम 4x4 ट्रैक्टर बनाने वाले हैं। तो चनकिंग भी टूट गया है, इसे भी सही करेंगे।